जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ ऋषि और आपका अपने यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप लोग कैसा है, सब ठीक ठाक हो? दोस्तों आज बातचीत करूँगा दोस्तों सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल एंड एएसआई सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों, क्योंकि इसका बारे में आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अभी वैकेंसी ऑनलाइन डेट स्टार्ट मतलब ये 4 जनवरी से स्टार्ट होने वाला है दोस्तों। उससे पहले आप इसका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जान लीजिए दोस्तों। इसमें क्या आपका हाइट कितना चाहिए, वेट कितना चाहिए, और आपको हाइट ज़्यादा मतलब कम है तो आपको क्या है, वेट आपका कम है बा किसी का ज़्यादा है तो आपको क्या रिजेक्ट करेगा क्या? क्योंकि इसका बारे में जान लीजिए। बहुत अच्छा फोर्स, इसमें आपको जॉब मिल गया ना, बहुत मज़ा आ जाएगा आपको। ऐसा गोल्डन चांस आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि ये 2-3 साल पहले और हुआ था और अभी हो रहा है। 2-3 साल का है, 17-18 में साइट निकला था, उसका बाद अभी हो रहा है। इसलिए दोस्तों आप लोगों को बहुत ध्यान देना है, इसके बारे में जान लीजिए। और इसमें जो पे लेवल है दोस्तों, एएसआई जो स्टेनो का है 05 है, 29,200 रुपये से इसका जो सैलरी है स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। 92,300 तक है इसका। और हेड कांस्टेबल का जो है 25,500 से इसका आपको 25,500 से आपको स्टार्ट हो जाएगा इसका भी। उसके बाद दोस्तों आ जाता है दोस्तों हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल। इसका दोस्तों टोटल वैकेंसी कितना है, 1315 वैकेंसी। और एएसआई आप स्टेनो के लिए अप्लाई करेंगे तो 143 वैकेंसी। इसका दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, आपका हाइट वेट कैसे देखेगा मेजरमेंट, उसके बाद आपका टाइपिंग स्पीड आपको कितना होगा, मतलब तब आप सिलेक्ट हो पाएगा दोस्तों। बहुत ज़्यादा कैंडिडेट किस में रिजेक्ट हो जाता है, सेस्ट में भी रिजेक्ट हो जाता है दोस्तों। सेस्ट में ज़्यादा कैंडिडेट रिजेक्ट होगा या वेट में आपका कम है तो आप इसका बारे में भी आपको अभी मतलब क्या है, रेडी होना पड़ेगा दोस्तों। अभी से आप तैयारी रखना चाहिए दोस्तों। फर्स्ट आपको मैं बोल रहा था सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल का जो मिनिस्ट्रियल का है सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों, इसमें आपका फर्स्ट होगा पीएसटी में आपको क्या दिखेगा दोस्तों, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। इसमें दोस्तों क्या रनिंग होगा, क्या आपका 1600 मीटर होगा या 5 किलोमीटर होगा, क्या रनिंग होगा दोस्तों। इसमें कोई रनिंग का कोई ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपको क्या हाइट और वेट मापेगा। और दोस्तों हाइट और वेट आपको कितना होना चाहिए, ये आ जाता है बहुत बड़ा एक सवाल। क्योंकि दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा हाइट में वेट ये नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा आदमी चेस्ट में आउट हो जाता है दोस्तों। थोड़ा सा गलती के लिए, क्योंकि आपका हाथ में अभी टाइम है। देखिए अभी 4 जनवरी से आपका स्टार्ट हो जाएगा, लगभग अभी आपको हाथ में 2 महीना आपको मिल जाएगा टाइम, 1.5 महीना 2 महीना आपको क्या है पीएसटी के लिए भी आपको समय मिल जाएगा। इसलिए दोस्तों आपको क्या है, ज़्यादा आपको क्या है अभी आराम नहीं करना है दोस्तों। अभी आपका क्या है, जगने का समय आ गया है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपको बनना है सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री दोस्तों। इसमें आपका फीते लगा रहेगा दोस्तों, देखने में भी बहुत अच्छा लगता है दोस्तों, और आपका इज्जत भी है और आपका जॉब भी बहुत मज़ा है दोस्तों, मज़ेदार होने वाला है दोस्तों। इसलिए दोस्तों थोड़ा सा मेहनत करना है आपको। हाइट देखिए, हाइट में 100 कैंडिडेट से कई 2% कैंडिडेट रिजेक्ट हो सकता है, क्योंकि हाइट में जिसका ओरिजिनल है उतना ही आपका निकलेगा। हो सकता है कोई थोड़ा सा कम था वो भी पास हो सकता है, और किसी का थोड़ा सा ज़्यादा था मतलब बराबर था वो भी आउट हो सकता है। इसके बारे में कोई बोल नहीं सकता है। बात आ जाता है आपको क्या है, हाइट बढ़ने के लिए आपको मैं बोल देता हूँ, एक टिप्स बोल देता हूँ। हाइट जिसका कम है ना, उसके लिए मैं एक ट्रिक बताना चाहता हूँ। अभी देखिए 2 महीना में तो मुश्किल होगा, ऐसा तो मैं तो डॉक्टर भी नहीं हूँ, तब भी आप लोगों को एक मतलब क्या सलाह दे सकता हो, उससे भी बढ़ सकता है। जो भी कैंडिडेट जो बीम मारता है ना, बीम मारने से दोस्तों क्या है, आपका हाइट बढ़ जाएगा दोस्तों। बीम आप लगातार आप 10 बार 15 बार जितना हो सकता है आप बीम मारा कीजिए। कैसे बीम मारना, ऐसे हाथ ये पकड़ के अंदर के ऐसे, तब आपको क्या है दोनों हाथ से ऐसे आपको बीम लगातार 10 या 15 बार आपको डेली रोजाना आपको लगाना है दोस्तों। मेहनत कीजिए, क्योंकि आपका बीम लगाने से क्या होता है, पूरा जो जिसका दोस्तों 1 या 2 सेंटीमीटर 1 सेंटीमीटर का भी जिसका ये है ना, वो बढ़ सकता है दोस्तों। क्योंकि देखिए इसके मेहनत कर हमारा हाइट भी बढ़ा था, और आप लोगों का भी हाइट बढ़ेगा दोस्तों। ये तो आपका हाइट का हो गया है। उसका बाद दोस्तों आ जाता है आपको क्या है, वेट में क्या फ़र्क पड़ेगा दोस्तों, जिसका हाइट है उसका हिसाब से आपका वेट होना चाहिए। और दोस्तों पीएसटी में कितना कैंडिडेट को सिलेक्ट करेगा और कितना कैंडिडेट बाहर हो जाएगा, क्योंकि सीआरपी का बारे में हमको पता है, बस सीआरपी का जो बंदा है उनको पता है कैसे इधर मेजरमेंट होता है। जैसे मेडिकल में होता है वैसे ही आपको अभी मेजरमेंट हो जाएगा दोस्तों। इसमें मेजरमेंट आपको पहले से दोस्तों पीएसटी में आपको वेट में ज़्यादा कैंडिडेट को रिजेक्ट नहीं करेगा, आपको बोला जाएगा। क्योंकि हमारा भी जब हेड कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम हुआ था, रनिंग भी हुआ था, उस टाइम हमारा फिजिकल भी देखा था। उस टाइम भी हमको क्या बोला है, हमको नहीं बोला है, दूसरा कैंडिडेट को जिसका वेट ज़्यादा था उसको
लिख दिया है, बोला आप मेडिकल तक आप वेट कम कर लेना। इसलिए दोस्तों आपको भी मैं बोल दिया हो, सीआरपी का रूल अलग है और सीआरपी में आपको डायरेक्ट आपको अनफिट नहीं करेगा जिसका वेट 5 केजी 8 केजी 10 केजी ज़्यादा है। आपको क्या बोलेगा, आपको मतलब क्या है, अभी आपको आउट नहीं करेगा पीएसटी में, आपका लिख देगा और आपको बोलेगा मेडिकल तक आपका क्या है हाइट का हिसाब से अनुसार आपका वेट होना चाहिए। ये हो गया आपका कंफर्म हो गया आपका वेट के बारे में। दोस्तों आप वेट थोड़ा सा डाइट कर लेना, और क्योंकि दोस्तों क्या है नौकरी बहुत ज़रूरी है। शरीर तो क्या है पतला होने से भी चल जाएगा दोस्तों, हल्का फुल्का होने से कोई हल्का होने से कौन सा आपका क्या हो रहा है, सिर्फ बीमार नहीं होना चाहिए आदमी को। दोस्तों उसका बाद आ जाता है आपको क्या है चेस्ट दोस्तों जिसका 1 या 2 सेंटीमीटर कम है वो क्या करे, इसका भी बहुत ये है दोस्तों टेंशन हो रहा है, क्योंकि आपका रनिंग भी नहीं है कुछ नहीं है। आपका अभी जाके आपको चेस्ट मापा जाएगा, चेस्ट में आपको कितना होना चाहिए। देखिए 77 आपको, और मैं एक बात आपको तो बोला ही नहीं, पीएसटी में आपका हाइट कितना चाहिए दोस्तों 165 सेंटीमीटर होने से आप कोई भी कैंडिडेट आप सिलेक्ट हो जाएगा। 165 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के लिए। उसका बाद आ जाता है दोस्तों आपको क्या है चेस्ट कितना होना चाहिए, 77 होना चाहिए, और 5 फुलाने के बाद आपका 82 टोटल होना चाहिए दोस्तों। उसका बाद आ जाता है इसमें जो कोई स्टेट दे रखा है दोस्तों, इसमें जैसे कैंडिडेट फॉलोइंग इन द कैटेगरीज ऑफ द गारवालिस, कोमानिस, गोरखास, डोगरास, मराठास, कैंडिडेट बिलोंगिंग टू द स्टेट ऑफ सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, असम, हिमाचल प्रदेश, यूटीएस, लद्दाख एंड जम्मू कश्मीर। दोस्तों इसमें एक दिया है, इसमें 162.5 होने से आप मेल कैंडिडेट सिलेक्ट हो जाएगा। ये जो भी स्टेट आपको मैं बोल दिया हो 162.5 होने से आप सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद बोल रहा है दोस्तों चेस्ट कितना है, चेस्ट तो इतना ही दे रखा है 77, ये तो नॉर्मल है सभी क्या हो जाता है 77 82। उसके बाद दोस्तों दे रखा है इसमें क्या है ट्राइबल के लिए दे रखा है 162.5 सेंटीमीटर और 76 दे रखा है उनको, जो ट्राइबल आदमी हैं उनके लिए कितना है चेस्ट 76 होने से वो कैंडिडेट फिट हो जाएगा, और 5 फुलाने के बाद। उसके बाद आ जाता है दोस्तों इसमें क्या दे रखा है फीमेल कैंडिडेट फॉलोइंग द कैटेगरी से गोरखा, डोगरास और कैंडिडेट ये जो मिजोरम, असम, उनके लिए दोस्तों क्या है फीमेल कैंडिडेट के लिए दोस्तों 150 सेंटीमीटर होने से भी आप पास हो जाएगा, और नॉर्मल फीमेल कैंडिडेट के लिए आपको चाहिए 155। जो यूपी बिहार जो भी स्टेट है इनका, जो बाहर मतलब ये जो स्टेट आपको नाम में बोल दिया उनके लिए है 150 सेंटीमीटर होने से आपको क्या है नॉर्थ ईस्ट, सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद सिक्किम, उसके बाद हिमाचल प्रदेश, जैन के, लद्दाख, इसके लिए है 150 सेंटीमीटर होने से फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, और बाकी स्टेट का है 155। उसका बाद आ जाता है दोस्तों आपको सिलेक्शन प्रोसेस में आपको क्या है चेस्ट जिसका कम है वो आदमी क्या करेगा, इसका दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस में क्या है चेस्ट कम है उनको रिजेक्ट हो सकता है दोस्तों। इसलिए आपको क्या है, आपको एक बात बोल देता हूँ, जिसका चेस्ट कम है अभी से आप बीम मारा करो। बीम 100% आपको गारंटी से मैं बोल रहा हूँ 2 या 3 सेंटीमीटर आपको बढ़ाना है तो आप बीम लगातार मारो, अभी से स्टार्ट करो। अभी आप ऐसा मत सोचो ये तो ऋषि तो ऐसे बोल रहा है, ऐसे उल्टा सीधा बोल रहा है दोस्तों, बाद में आप पछताओगे। मैं जो भी बात बोल रहा हूँ ना आदमी को ना बाद में पता चलता है, इसलिए आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिए और इसके बारे में थोड़ा सा ये देखिए, क्योंकि नौकरी ऐसा नहीं है नौकरी खगा मगा, ये नौकरी नहीं है, ये कांस्टेबल का नौकरी नहीं, ये है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई का। बहुत इज्जतदार नौकरी और बहुत अच्छा है, ये कंप्यूटर का सामने आपको हमेशा रहना पड़ेगा। और दोस्तों इसका बाद आ जाता है आपको क्या है चेस्ट में आपको बढ़ाने के लिए आपको वही एक ही तरीका है, और जैसे आपका चेस्ट मापेगा मापने से पहले आप बेंच टेस्ट पुश अप आपको लगातार 20 या 30 बार आपको 2 सेट लगा देना है, 20-20 करके, नहीं तो 15-15 करके आपको 2 सेट पक्का लगाना है। आप ये याद रखना जिस दिन पीएसटी होगा उससे पहले। ये हो गया आपका चेस्ट, आपका 100% 2 या सेंटीमीटर 100% बढ़ेगा, आपको टेंशन नहीं। 75 वाला 78 हो जाएगा और 74 वाला भी 77 आराम से हो जाएगा, टेंशन लेना ही नहीं है दोस्तों। उसका बाद आ जाता है सिलेक्शन प्रोसेस के बाद आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या देखेगा, पहले डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रखेगा दोस्तों, आपको बाकी कोई ज़रूरत नहीं। जैसे आप अप्लाई करता है, अप्लाई करने में जैसे लगता है आपको आधार कार्ड, उसका बाद प्रिंट आउट करके आपको लेके जाना है, उसका बाद वोटर आईडी, पैन कार्ड, पासपोर्ट, फ़ोटो जो चाहिए आपको, फ़ोटो भी चाहिए आपको 4 या 5 फ़ोटो आप लेके जाना। उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस भी है, तो आपको मतलब जो भी मैं बोला आपको आधार कार्ड, वोटर आईडी, पैन कार्ड, पास फ़ोटो, ड्राइविंग लाइसेंस, गवर्नमेंट कॉलेज বা स्कूल आईडी का जो है
उसके बाद आपको क्या एम्प्लॉयर आईडी, कोई जॉब कर रहा है तो जो एक्स सर्विसमैन के लिए है उसका भी आपको देना पड़ेगा। एम्प्लॉयर आईडी जो जॉब कर रहा है, मतलब आपको आईडी प्रूफ आपको लेके जाना पड़ेगा। उसके बाद कैंडिडेट विल हैव सबमिट कॉपीज वेरियस डॉक्यूमेंट्स लाइक, मतलब आपको क्या है, जो भी कैंडिडेट जो अप्लाई करने के टाइम में आपको क्या है डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट किया था मैट्रिकुलेशन का और सेकेंडरी जो सर्टिफिकेट था 10+2 का, इंटरमीडिएट का जो सर्टिफिकेट था आपका 10+2 का, उसका आपको सब कुछ जमा आपको मतलब लेके जाना पड़ेगा। जेरोक्स अटेस्टेड क्या है, खुद सेल्फ अटेस्टेड, खुद साइन मार देना उसमें। उसके बाद दोस्तों ऑर्डर एंड लेटर इन रेस्पेक्ट इक्विवेलेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्लेम इन द अथॉरिटी विथ नंबर एंड डेट अंडर which it has been so treated is in respect of equivalent clause in the essential qualification। इसमें दोस्तों और दे रखा है आपको कैटेगरी वाइज जो सर्टिफिकेट है दोस्तों, कैटेगरी जो SC ST कैंडिडेट है उनका भी दोस्तों वो आपको सर्टिफिकेट लेके जाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है तो अभी आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा दोस्तों। उसके बाद आ जाता है दोस्तों एक्स सर्विसमैन के लिए भी एनेक्सर 3 भी दे रखा है इसमें, जो एक्स सर्विसमैन जो है उसके लिए भी एनेक्सर 3 ज़रूरी है। और कास्ट कैटेगरी सर्टिफिकेट के लिए भी उनका बाद क्या होगा, आपका रिटेन होगा दोस्तों। रिटेन कितना मार्क का रहेगा दोस्तों, 100 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएगा। आपको कितना आएगा दोस्तों, 100 ऑब्जेक्टिव, और टाइम मिलेगा आपको 90 मिनट। 100 मार्क का इसमें दे रखा है। आपका 20 से 28 फरवरी के अंदर ही आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है दोस्तों। आपका जैसे PST क्वालिफाइड हो जाएगा उसमें तो ज़्यादा से ज़्यादा आदमी क्वालिफाइड हो जाएगा। उसका बाद आ जाएगा आपका क्या है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। उसमें आपको क्या है, ये आपको इसमें थोड़ा सा ध्यान देने वाला बात है। आपका जैसे कंप्यूटर जो CBT एग्ज़ाम होगा उसमें आपको क्या है 4 पार्ट रहेगा, 25 करके मार्क करके रहेगा। 25 क्वेश्चन 25 मार्क ऐसे एक पार्ट में रहेगा। टोटल है दोस्तों 4 पार्ट, हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज मतलब पार्ट में है। आप हिंदी लैंग्वेज में भी आप ये कर सकता है, नहीं तो इंग्लिश में भी। उसके बाद है दोस्तों B में है जनरल एप्टीट्यूड और C में है जनरल इंटेलिजेंस और D में है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। दोस्तों इसका बारे में आप दोस्तों अच्छा से ध्यान देना। जो आपको ये पढ़ाया अभी से सिलेबस आपको मैं बोल दिया, मतलब इसका जो मार्क कितना आएगा सब कुछ मैं बोल दिया, इसमें आपको थोड़ा सा अच्छा से ध्यान देना है दोस्तों। तो अभी आप सिलेक्ट हो पाएगा, क्योंकि दोस्तों आप रिटेन में इतना आपको नहीं पड़ेगा ना, तो अब आपके लिए बहुत दिक्कत पड़ेगा। रिटेन में आपको क्या नेगेटिव मार्क भी है, 0.25 मार्क भी है रॉन्ग आंसर। इसलिए दोस्तों आपको बहुत ध्यान से आपको क्या है देना है दोस्तों। इन्फॉर्म कैंडिडेट आपको इन्फॉर्म करेगा और एडमिट कार्ड आपको क्या है डाउनलोड फ्रॉम CRPF वेबसाइट में आपको मिल जाएगा, नहीं तो SMS नहीं तो ईमेल के थ्रू से आपको मिल जाएगा एडमिट कार्ड ये CBT एग्ज़ाम के लिए। और दोस्तों आपको पढ़ाई करते रहना है। अभी आप टाइम वेस्टेज नहीं करना है दोस्तों। उसके बाद इसमें जब क्वालिफाइड हो जाएगा दोस्तों, उसके बाद आ जाएगा आपका स्किल टेस्ट, टाइपिंग, हेड कांस्टेबल, मिनिस्ट्री, शॉर्ट हैंड, ASI, स्टेनो। इसके बाद दोस्तों क्या है, यही आ जाता है मेन, क्योंकि दोस्तों रिटेन में तो बहुत कैंडिडेट सिलेक्ट हो जाता है, किसमें दोस्तों रिजेक्ट हो जाता है। सबसे ज़्यादा कैंडिडेट होता है टाइपिंग में, बहुत कैंडिडेट रिजेक्ट हो जाता है दोस्तों। ये दोस्तों आपको क्या है ग्रुप सेंटर में आपका कहीं भी आपको सेंटर मिलेगा, ग्रुप सेंटर में आपको मिलेगा दोस्तों। ग्रुप सेंटर में आपको एग्ज़ाम के लिए दोस्तों बुलाया जाएगा। और उसमें दे रखा है दोस्तों, आपको बहुत ध्यान देने वाला बात है दोस्तों, आपको टाइपिंग अच्छा होगा तो भी आप सिलेक्ट हो पाएगा दोस्तों। इसमें मेन होता है टाइपिंग। रिटन क्वालिफाइड करने से भी आपको कुछ होने वाला नहीं है। टाइपिंग आपको जैसे टाइम मिलेगा दिया है उसका अंदर ही आपको क्या है कंप्लीट करना पड़ेगा दोस्तों। इसमें जो दे रखा है दोस्तों हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भी दे रखा है। इसमें जो स्किल टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट में आपको दे रखा है 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश, मतलब आप इंग्लिश में आपको टाइपिंग करने के लिए दे रहा है, तो आप 1 मिनट में 35 वर्ड आपको टाइपिंग करना पड़ेगा दोस्तों। तो आपको हिंदी में आप टाइपिंग करना चाहता है तो अब आपको 1 मिनट में 30 वर्ड आपको टाइपिंग करना पड़ेगा दोस्तों। उसका बाद आ जाएगा दोस्तों स्किल टेस्ट, जैसे आप पास हो जाएगा, सिलेक्ट हो जाएगा, उसका बाद आपको क्या है मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा दोस्तों। मेडिकल कैसा होगा, मेडिकल दोस्तों SSC, GD, BSF, IT, आसाम, जैसे आपका मेडिकल होता है ऐसे ही आपको मेडिकल होगा दोस्तों। सिंपल मेडिकल है। आपको मेडिकल का बारे में भी मैं वीडियो बाद में बनाऊँगा। जैसे आपका आई ठीक होना चाहिए, आपको नोकनी प्रॉब्लम, फ्लैट फूड, उसके बाद किसी का बहुत भाई को मुझे पूछा है हाइड्रोसिल का प्रॉब्लम है किसी का, उसमें आपको अनफिट कर सकता है, ज़्यादा होगा तो पाइल्स का प्रॉब्लम में अनफिट कर सकता है।
मतलब बहुत कुछ है, आप इसमें थोड़ा सा ध्यान देना है। जो भी प्रॉब्लम है आप इसे आप ठीक कर लेना है दोस्तों। और दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस यही है, मेडिकल होने के बाद आपका क्या फाइनल मेरिट का आपका लिस्ट आ जाएगा और आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगा दोस्तों। उसका बाद ही आपको ग्रुप सेंटर मिल जाएगा, नहीं तो यूनिट मिल जाएगा दोस्तों। बहुत बढ़िया जॉब है दोस्तों, ऐसा जॉब आपको नहीं मिलेगा। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।